तोते को अमरूद का पौधा मिलता है जो धूप से जल रहा होता है। तोता पौधे के ऊपर पानी डालकर आग बुझाता है, फिर उसका ख्याल रखता है और रोज पौधे को पानी देता है। अब अमरूद का पेड़ बड़ा हो जाता है, फल लगाते हैं। तोता फलों को खाता और उसी पेड़ पर एक घोंसला बनाता है और पेड़ के साथ रहने लगता है। लेकिन एक दिन एक ट्रेन उसी पटरी पर आ जाती है। तोता ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है, पेड़ टूट जाता है, घोंसला भी नीचे गिर जाता है। लेकिन अगले दिन उसी टूटे पेड़ से अमरूद का नया पौधा उगाता है। फिर भी तोता रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।